मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि कई बार लंबे समय तक खांसी आती है तो वो हार्ट फेलियर की वजह से आप फेफड़े की झिल्ली में सूजन आ जाती है, तो उससे क्या खांसी आती है। तो कई बार काफ़ी लंबे समय से रात को लेटने के बाद किसी को खांसी आ रही है, सांस फूलने की दिक्कत हो रही है, तो वो हार्ट की समस्या का एक संकेत हो सकता है। इसलिए आप अपने दिल के डॉक्टर से जाके उसकी चेकअप ज़रूर कराएं। धन्यवाद।